एग्ज़िट 28 पे हम लोग काम कर रहे हैं। ये देखो ज़बरदस्त लोकेशन, घर है सऊदी प्रिंस का, ज़बरदस्त घर बनाया हुआ है। जो सब कैरियर के पैकेज लगे हुए हैं, हम लोग इधर काम कर रहे हैं। इसका ना ब्लोअर फ्री हो गया हुआ है। ये हमारा नूरन भाई काम कर रहे हैं इधर। अभी इसका मोटर खोल रहे हैं। ये ब्लोअर एकदम फ्री हो गया हुआ है।